मैं ठीक हूँ माँ। माँ, तुम बहुत याद आती हो। कहाँ से शुरू करूँ माँ? बचपन में जब तुम मेरी पुरानी किताबें और कपड़े गांव के बच्चों में बांट देती थी, मुझे बड़ा गुस्सा आता था माँ। लेकिन साल ब साल जब उन बच्चों को तुम्हारा इंतज़ार करते देखती, उन कपड़ों और किताबों को पाकर उन्हें खुश देखती, तो मेरा दिल भर आता था। इतनी कच्ची उम्र में तुमने मुझे प्यार बांटना सिखाया है माँ। दिवाली और दशहरे पे तुम जब गरम गरम मिठाइयाँ बनाती और पूरी गली मोहल्ले में उसकी महक फैल जाती, तुम पड़ोसियों को दिवाली की मिठाइयाँ और नमकीन बांट देती। मुझे लगता था मुझे कम पड़ गई तो, पर माँ तुमने कभी कुछ कम पड़ने ही नहीं दिया। आज जब मैं यहाँ इस बड़े से शहर में अकेले रहती हूँ, ऑफिस, घर, जिम, इन सब में खोई हूँ, तुम बहुत याद आती हो माँ। पर माँ, कभी त्यौहार आता है तो मेरे भी घर पे अब मिठाई और नमकीन की थालियाँ आ जाती हैं, क्योंकि तुम्हारे जैसी बहुत सारी माएँ मेरे पड़ोस में भी रहती है। लगता है मानो तुमने जो थालियाँ बांटी है दुगनी होके मेरे हिस्से में आती है। जब हम किसी लंबे से सफ़र में जाते थे, बड़ी ही फुर्ती से मैं बस में चढ़ के बड़ी सी सीट पकड़ लेती थी, लेकिन तुम मुझे हमेशा गोद में बिठा लेती, किसी माँ जी, बेटा जी या दीदी जी को जगह देने के लिए। ऐसे लगता था माँ को तो कुछ नहीं समझता, बड़े आराम से फैल के बैठ जाती। अब घुटने दुखाने के लिए क्या मतलब है? पर माँ, अब जब मैं कहीं सफ़र करती हूँ, कई बार मुझे तुम्हारी झलक मिल जाती है औरों में। फिर मैं उठ के जगह दे देती हूँ, ये सोच के कि ये तो मेरे माँ के उम्र की है, ये तो माँ जैसी ही है। तुम बहुत याद आती हो माँ। ऐसे लगता है कि इतने सारे साल गुजरे ही नहीं। लगता है कि जैसे कल ही तो तुमने मुझे स्कूल जाने के लिए तैयार किया था, मेरा टिफ़िन पैक किया था, मेरे शर्ट का कॉलर ठीक किया था, कल ही तो मेरे पसंद की सब्ज़ी बनाई थी। लगता है कि कल ही तो तुमने भैया को ये बोल के डांटा था कि छोटी है ना वो तुमसे, और बस यही बोल के तुमने मुझे हर लड़ाई में जिताया था। लगता है कल ही तो मैं साइकिल से गिर के घुटने लहू लुहान करके आई थी और वो देख के तुम रोने पे आई थी। लगता है कि कल दोपहर को ही तो तुम थक के गहरी नींद में सोई थी। मैं और भैया मिलके चुपके से किचन के डिब्बों में लड्डू ढूंढने लगे थे। लगता है कि कल ही तो घर पे मेहमान आए थे और उनके लिए बनाया हुआ रसना मैं और भैया ही पी गए थे। कल ही तो तुमने मेरा झूठ पकड़ा था और जम के पिटाई की थी, पर बाद में मेरे पसंद की पूड़ियाँ बना के तुमने मुझे माफ़ कर दिया था। लगता है कि कल ही तो तुम मुझे गले लगा के रोई थी। तुम बहुत याद आती हो माँ। पर तुम परेशान मत हो, मैं ठीक हूँ माँ, क्योंकि तुमने मुझे सिखाया है खुशियों को कैसे ढूंढते हैं। तुमने सिखाया है कि भूखे को खाना खिलाओ, प्यासे को पानी पिलाओ, बेज़ुबान जानवर से प्यार करो, बूढ़े बुज़ुर्गों के पास बैठकर उनका हालचाल पूछ लिया करो, हमेशा अपने दिल की सुनो। तुमने मुझे पेड़ों पे चढ़ने से कभी नहीं रोका माँ, गिरने से कभी नहीं डरने दिया, नदियों में खेलने से नहीं रोका, आज़ाद होके बहना सिखाया। पहाड़ों पे चढ़ के ऊपर से आसमान और ज़मीन के बीच खड़े रहने का जो लुत्फ़ उठाना है, वो भी तुमने ही सिखाया है माँ। मैं ठीक हूँ माँ, मेरे लिए परेशान मत हो। मेरी शादी नहीं हो रही या मैं अभी शादी नहीं करना चाहती, इन दोनों में का फ़र्क तो समझो ना माँ। मैं बहुत ज़्यादा नहीं कमाती हूँ या मेरा कोई बड़ा सा घर नहीं है, इसलिए तो दुखी मत हो ना माँ। तुमने मुझे सिखाया है कि मैं किसी भी मकान में रहूँ उसे घर कैसे बनाऊँ। मैं जितना भी कमाऊँ, तुमने मुझे सिखाया है कि क्या ज़रूरी है और क्या शौक़ है ज़िंदगी में। तुम्हारी हर याद, तुम्हारा वो प्यार भरा चेहरा, वो हमेशा इंतज़ार करने वाली आँखें, मेरे चेहरे पे फेरे हुए तुम्हारे प्यार भरे हाथ, तुम्हारे खाने में मिलाया हुआ प्यार और दुलार, और हाँ, बचपन में पड़ी हुई झाड़ू और चप्पल की मार, इन सब के होते हुए मैं ठीक हूँ माँ।
मेरे लिए परेशान ना हो माँ, मैं ठीक हूँ माँ।